राधे राधे। किसी को अगर सांस की परेशानी है, जुकाम है, खांसी है, चाहे काली खांसी है, चाहे कितनी पुरानी खांसी है, जटिल से जटिल खांसी जो बिल्कुल किसी दवाई से ठीक ना हो रही हो, और किसी का गला पकड़ा गया है या गले में कोई दिक्कत है, इन सब परेशानियों के लिए आज एक विशेष दवा तैयार करनी है, वो बताने जा रही हूँ। इसमें आपको सुहागा लेना है। सुहागे को तवे पे भून कर उसको फुला लें, वो खीर सी बन जाएगी, उसको पीस लें। मैंने सुहागा की वीडियो एक और भी डाली हुई है, आप उसमें भी जाकर देख सकते हैं। और साथ ही मलेट्टी को पहले थोड़ा कूट लें, क्योंकि डायरेक्ट मिक्सी में नहीं पीसना है। कूटने के बाद उसको मिक्सी में पीस के वो दोनों चीज़ों को अलग अलग कपड़ छान कर लें, बिल्कुल बारीक मैदा की तरह। और फिर इन दोनों को मिलाकर और एक बराबर मात्रा में लेकर मिला लेना है, और कांच के शीशे में आप इसको रख दें। ये आपकी एक बहुत उत्तम दवाई तैयार हो गई है। और इसमें जब भी कोई भी आपको परेशानी है तो आप आधा ग्राम के करीब, आधा ग्राम सिर्फ, और 1 चम्मच शहद में मिलाकर इसको चाटें। सुबह शाम 2 बार लें। और या फिर आप गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। मान लो किसी को शुगर है तो आप गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। एक ही खुराक में आपको बहुत ज़्यादा आराम प्रतीत होगा, बलगम ऐसे निकल निकल के आएगा। ये मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है, आप भी इसको आजमा कर देखें। और हाँ, बच्चों को, बिल्कुल छोटे बच्चों को आप एक रत्ती बस 1 चुटकी के करीब दें। और जो थोड़ा सा 12-14 साल के बच्चे हैं उनको आप आधा ग्राम का भी चौथाई हिस्सा देना है। और विशेषकर ठंडे पदार्थों का सेवन नहीं करना है। दही है, केला है, खट्टे पदार्थ हैं, वो आप जानते ही हैं कि खांसी जुकाम में जो जो हम परहेज़ करते हैं, वो आप उन परहेज़ों को रखेंगे तो आपको ये 2 टाइम दवाई लेने में ही अगले दिन ही आप बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे। अभी हमारे घर में 2-3 को हो गया था, अगले दिन ही बिल्कुल स्वस्थ हो गए हैं। तो ये दवाई बहुत ही निरापद है, असरकारक है, और इसका कोई भी नुकसान नहीं है। बिल्कुल आप बेहिचक आप इसको ले सकते हैं। और जब एक बार बना के रखेंगे तो ये बहुत दिनों तक आपका काम करेगी, आपको बार बार बनाने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन एक बार थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। तो आप ही खुराक में आपको पता चल जाएगा, ऐसे चुटकियों में आपका जो भी ये परेशानी है चुटकियों में गायब हो जाएगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। और कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताया करें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और मेरा नुस्खा आपको कैसा लगा। और आप जो भी चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे राधे।